हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को जीएसएमपी क्लिनिक एंड न्यूज चैनल के अंतर्गत लेप्रोसी यानी जिसे आप सुनबहरी, कुष्ठ रोग, हैंसन डिजीज, एचडी, कोड आदि के नामों से जानते हैं। यदि आपको लेप्रोसी हो गया है तब पिछले कई वीडियो में हमने बताया है कि आपको हाइड्रोकोटाइल 30 2 से 4 बूंद दिन में 3 बार कुछ दिनों तक लेनी चाहिए। इससे लेप्रोसी की बीमारी जो है बिल्कुल कंट्रोल में रहता है और आप खतरे से बाहर रहते हैं। यदि आपको लेप्रोसी हो गया है तो सबसे पहले इसका टेस्ट होता है, यानी स्किन स्मीयर टेस्ट होता है। स्किन स्मीयर टेस्ट 4 जगह चमड़ा काटकर, यानी का जहां पर आपका शून्य होता है, जहां सेंसेशन नहीं रहता है, वहां से ब्लड निकालकर सर्जिकल ब्लेड से काटकर खून निकालकर स्लाइड बनाकर टेस्ट किया जाता है। लेकिन इसके चक्कर में आप नहीं पड़ना चाहते हैं तो केवल और केवल घर बैठे आप टेस्ट कर सकते हैं कि आपको लेप्रोसी की बीमारी है कि नहीं है। हल्के यदि शरीर में चमड़े का रंग यदि हल्के बदले या लाल रंग के कलर बदल गए हैं और चकते चकते दिखाई देते हैं तो उसमें यदि आपको कलम है आपके घर में तो कलम को लीजिए और कहीं पर भी शरीर का कहीं भी अंग हो, गर्दन हो, चेहरा हो, हाथ हो, पेट हो, पीठ हो, पैर हो, जांग हो, कहीं पर भी जहां कलर बदला है, चकते का रंग लाल है, रेड है, वहां पर कलम हिलाकर आपको देखनी चाहिए। कलम हिलाकर देखनी चाहिए। यदि आपको कलम चुभाने के बाद में कुछ भी समझ में नहीं आए, कोई दिक्कत नहीं आए, आह ई चीख किसी प्रकार का न निकले तो आपको समझनी चाहिए कि आपको लेप्रोसी का बीमारी लग चुका है। टेस्ट कर लेने के बाद में आपके दिमाग में आता है कि क्या करें, तो आपको सरकारी या प्राइवेट में एलोपैथिक दवा इलाज कराना चाहते हैं, यानी अंग्रेजी दवा, तो सरकारी अस्पताल में एमडीटी का दवा फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी 1 रुपया भी आपका नहीं लगता है, जांच भी फ्री में हो जाता है। लेकिन हमारा वीडियो बनाने का मकसद रहता है कि एमडीटी दवा आप ले लिए हैं और उसके बाद में भी आपका लेप्रोसी का बीमारी ठीक नहीं हुआ है और सरकारी अस्पताल में आप जा रहे हैं या अन्य किसी डॉक्टर से मिल रहे हैं तो आपको दवा नहीं दे रहे हैं और बोल रहे हैं कि इसका कोर्स पूरा हो गया है, इससे ज़्यादा आप खाएंगे तो आपको नुकसान कर देगा। तो आप ही समझ सकते हैं कि आपको करनी क्या चाहिए। यदि कोर्स पूरा भी हो गया है और बीमारी ठीक नहीं होता है और वो अंग्रेजी दवा यानी कि एमडीटी का दवा आप लेंगे तब आपको नुकसान भी करेगा। तो इसके बाद आपको केवल और केवल एक ही रास्ता बनता है, होम्योपैथिक। होम्योपैथिक दवा लेने में आसान है, लंबे समय तक लेने के बाद में भी कोई भी साइड इफेक्ट देखने में नहीं आता है। तो इसके आज के खास वीडियो बनाने का मतलब है कि हमने आज एक ऐसे मरीज का ट्रीटमेंट हमने कुछ दिनों से हम कर रहे थे लेप्रोसी का, और उनको खांसी और सर्दी और साथ में उन्हें घाव हो गया था, पैर के उंगली में घाव हो गया था। 3 से 4 महीने के ट्रीटमेंट के बाद में उनका खांसी जो है और सर्दी बहुत ज़्यादा रहता था, बहुत खांसते थे, छींकते थे, वो ठीक हो गया और 3 से 4 महीना में उनका घाव भी धीरे धीरे ठीक हो गया। कई लोगों का घाव जो होता है, अगर उनको शुगर की बीमारी है, अतिरिक्त टीबी की बीमारी है, तो उनको घाव ठीक होने में कुछ दिन और समय लग सकता है। लेकिन जिनका बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो उनका 1 महीने से लेके 4 महीने में ही उनका घाव ठीक हो जाता है। यदि आपको लेप्रोसी का बीमारी
हो गया है और साथ साथ में आपको खांसी है, सर्दी है, बुखार है, एलर्जी है, यानी आपको साथ साथ बुखार भी रह रहा है, हमेशा शरीर में दर्द रह रहा है, बॉडी में दर्द बना रह रहा है, तो इन सभी बीमारियों का एक साथ ट्रीटमेंट आप ले सकते हैं और इससे आसानी से ठीक हो जाता है। कई सारे लेप्रोसी का मरीज लाइव में नहीं आना चाहते हैं, अपना चेहरा नहीं दिखाना चाहते हैं, इसलिए सभी लोगों का हम लाइव भी नहीं कर सकते हैं। इसलिए हमने ये आपको बात बता देते हैं, ये आज की तारीख की बात है कि उन्हीं का कहना था कि खांसी बहुत ज़्यादा है, जबकि हमको मालूम भी नहीं था कि उनको खांसी भी था और छींक भी था, लेकिन उन्होंने अपने से ही कहा कि लेप्रोसी के अतिरिक्त उनको खांसी और सर्दी बहुत ज़्यादा रहता था और इस होम्योपैथिक दवा के ट्रीटमेंट से वो बहुत जल्दी ठीक हो गया और बिल्कुल उनको घाव भी ठीक हो गया। अब धीरे धीरे वो बीमारी उनका अच्छा हो रहा है। ये लेप्रोसी की जो बीमारी है इसमें धीरे धीरे ही दवा सुनता है, इसमें पेशेंट को घबरानी नहीं चाहिए और इसमें फल फ्रूट्स का आपको प्रचुर मात्रा में प्रयोग करनी चाहिए। कई लोगों को होता है क्या खाएं क्या न खाएं। अक्सर आम लोगों द्वारा ये प्रत्येक बीमारी में ये डॉक्टर से ज़रूर पूछा जाता है कि खाने में क्या लें, तो खाने में आपको ये हरा सब्जी और विटामिन सी युक्त जो चमड़ा होता है, स्किन होता है, इसे मुलायम और सॉफ्ट रखता है और बीमार होने से बचाता है। हेल्दी स्किन आप यदि चाहते हैं तो आपको अच्छे फ्रूट्स का प्रयोग करनी चाहिए। ये खांसने से छींकने से ही बीमारी ज़्यादा होता है। यदि आपको खांसी और छींक ज़्यादा आ रहा है तो आपको ज़रूर बतानी चाहिए, इसका भी ट्रीटमेंट साथ साथ में चलता है तो बहुत अच्छा हो जाता है। यदि लंबे समय से आपको बुखार आ रहा है और साथ साथ में दाने निकल रहे हैं तो भी आपको इसमें सतर्क होनी चाहिए और इसका ट्रीटमेंट भी होना चाहिए। लेप्रोसी कुष्ठ रोग में यदि एमडीटी का दवा खाए हैं अथवा नहीं भी खाए हैं तो आँखों की जो रोशनी है बहुत कम हो जाता है और पूरा शरीर का रंग काला पड़ जाता है और धूप में निकलने में आपको काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। हमने कई वीडियो में बताया है कि पैर का चप्पल निकल जाए, यदि पैर से चप्पल निकल जाए तो आपको इसमें समझ सकते हैं कि आपको लेप्रोसी का बीमारी हो चुका है। चप्पल निकल जाएगा उसके बाद भी मालूम नहीं होगा और कई दिनों तक 6 महीना 1 साल से ज़्यादा आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं, उसके बाद में भी आपका हाथ पाँव का घाव जो ठीक नहीं होता है और वहाँ का चमड़ा सुन्न है, तो आपको समझनी चाहिए कि आपको 100% लेप्रोसी की बीमारी हो चुकी है। यदि लेप्रोसी की बीमारी हो जाए तो आपको मानसिक रूप से अपने को बोल्ड करने के लिए थोड़ा सा म्यूजिक की सहायता लें। जिस म्यूजिक से आपको लगाव हो, म्यूजिक जो अच्छा लगता हो, पुराने गाना हो, नया गाना हो, भक्ति हो, उसको थोड़ा सा आपको ज़रूर सुननी चाहिए ताकि आपका लेप्रोसी जो माइंड, इसमें आप देखेंगे कि थोड़ा सा टेंशन में माइंड रहता है और उनका मेमोरी जो होता है, मेमोरी भी लॉस हो गया रहता है, तो मेमोरी लॉस के लिए भी एनाकार्डियम होम्योपैथिक दवा में होता है, उसको चलाने के बाद में ठीक किया जा सकता है। लेप्रोसी के अतिरिक्त भी कई बीमारियां आपको है। हमने जहां तक आपको जानकारी इकट्ठा कर लिए हैं कि लेप्रोसी यदि आपको है तो साथ साथ में आपको कई बीमारियां, पेट संबंधी बीमारी, IBS, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम और पेचिश जैसे बीमारी भी हो सकता है, शुगर और साथ में ब्लड प्रेशर की भी शिकायत हो सकती है, आँखों से कम दिखाई देने का भी शिकायत हो सकती है, बुखार का आना और आज के खास वीडियो में सर्दी और खांसी जैसे भी बीमारी उनको लगी रहती है। तो मल्टीपल यदि लेप्रोसी का तो बीमारी है ही और 2-4 बीमारियां अतिरिक्त आप में जुड़ जाए तो शरीर को पूरा बर्बाद करने के लिए ये काफ़ी होता है। तो इसमें घाव यदि बन रहा है तो उसमें ठीक हो जाएगा। नाखून का खराब होना, ये नेल जो देख रहे हैं खराब होना शुरू हो जाता है
और सबसे बड़ी चीज़ है, ग्रामीण इलाकों में भूत समझ लेते हैं, ओझा गुनी, डाइन। लोग कहते हैं कि डाइन बैठा दिया गया है उनके शरीर पर, इसलिए उनका शरीर ऐसे हो गया है, और कोई उन्हें नहीं बताता है कि उन्हें कौन सी बीमारी है। 1.5 2 लाख रुपया खर्च करने के बाद में भी किसी को समझ में नहीं आया, आज तक डॉक्टर भी नहीं बताए कि उनको लेप्रोसी का बीमारी है। सिम्टम को जब उन्होंने यूट्यूब पर सर्च किया कि इस तरह का बीमारी होता है, इस तरह का सिम्टम लक्षण आते हैं, हाथ पांव का उंगली का टेढ़ा होना, घाव पुराना ठीक नहीं होना, और चमड़ा जो होता है जिसमें सुन्न होना, चमड़ा सुन्न होना, उन्होंने सर्च किया, तब उन्हें मालूम चला कि लेप्रोसी की उन्हें बीमारी है। पिछले कई दिनों से, कई सालों से, वर्षों तक लेप्रोसी का शिकायत है उन्हें, और मालूम नहीं चला है। कई लोगों को तो बचपन से ही शिकायत रहती है। कई बच्चे तो ऐसे ही हमें मिले हैं कि उनके पूरे शरीर को कहीं पर भी काट दीजिए, बच्चे को थोड़ा सा भी मालूम नहीं चलता है। सबसे पहले बीमारी से बचने के लिए, कुष्ठ रोग ही नहीं, यदि आप फल फ्रूट लेते हैं और हरा सब्जी खाते हैं, टाइम से खाना खाते हैं, शुद्ध घी, शुद्ध तेल, शुद्ध आपको हर चीज़ प्रयोग करनी चाहिए, अच्छे साबुन का प्रयोग करनी चाहिए, अच्छे क्वालिटी का, अच्छे दाल रहर का हो या अन्य किसी का हो, खेसारी का दाल नहीं खानी चाहिए, अच्छे चावल है खानी चाहिए। अच्छे भोजन करेंगे तो लेप्रोसी ही नहीं बल्कि अन्य कई घातक बीमारियां भी आपको नियंत्रित हो जाएगी। खाना आपको खानी चाहिए जो बॉडी को स्ट्रॉन्ग करे, मजबूत करे। उसके बाद में जो आपको लेप्रोसी का बीमारी है तो इसका बैक्टीरिया को मारने के लिए तो दवा होता ही है, लेकिन साथ में शरीर का स्ट्रॉन्ग रहना भी जरूरी है। साफ सफाई का ध्यान रखें, अच्छे माहौल में अच्छे बिछावन को भी साफ सफाई रखें, कपड़े को थोड़ा सा अच्छे से बदलें। मस्टर्ड ऑयल, करू तेल का मालिश डेली करनी चाहिए। मस्टर्ड ऑयल हमने बताया था, चाल मोगरा तेल जो होता है काफ़ी महंगा होता है, उससे अच्छा होता है कि सरसों का तेल सस्ता पड़ेगा, और जहाँ पर बीमारी है उसके अतिरिक्त पूरे बॉडी में लगाएंगे तो और बेहतरीन होगा। यदि आँखों का रोशनी कम हो रहा है लेप्रोसी बीमारी के कारण, कुष्ठ रोग के कारण, तो आपको पपीते का सेवन करनी चाहिए। तो यदि और भी कोई कलर बदले तो कलर बदलने लगे कहीं पर भी, तो वहाँ पर आपको कलर बदलने लगेगा तो सोचनी चाहिए लाल रंग या हल्का कलर चेंज हो, लाल धब्बे भी होते हैं, इसे आप कुष्ठ रोग समझ सकते हैं। सबसे पहले CBC कंप्लीट ब्लड काउंट आपको करानी चाहिए जांच, स्किन स्मीयर टेस्ट करवा सकते हैं। 2 टेस्ट महत्वपूर्ण है। और किसी भी तरह का लेप्रोसी संबंधी यानी कुष्ठ रोग में आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो हमारा व्हाट्सएप नंबर 9880175733 यानी 980 1757 533 पर राय ले सकते हैं। कलम कॉपी अपना निकाल लीजिए और नोट कर लीजिए। व्हाट्सएप नंबर 9880175753 पर कोई भी बीमारी हो, कुष्ठ रोग के अतिरिक्त कई लोगों का किडनी में पथरी बनना, भूख नहीं लगना, और साथ में शुगर, BP, ऐसे कई आपको अतिरिक्त बीमारी हो सकता है। और आज के खास वीडियो में हमने बताया है कि सर्दी और खांसी भी कम घातक नहीं है लेप्रोसी के बीमारी में। तो यदि लेप्रोसी का बीमारी हो गया है और सर्दी खांसी हमेशा रहता है तो लेप्रोसी का इलाज करने के बाद में आपका स्वतः खांसी और सर्दी भी ठीक हो जाता है। MDT का दवा सबको ठीक नहीं कर पाता है, केवल और केवल कुछ लक्षणों को
कंट्रोल करता है एमडीटी, बीमारी को जड़ मूल से समाप्त नहीं कर पाता है। तो यदि एमडीटी के दवा से आप संतुष्ट नहीं है, एमडीटी दवा छोड़ दिए फिर आने लगता है, कई साइड इफेक्ट है, तो होम्योपैथिक दवा निस्संदेह आपकी बीमारी को 100% ठीक कर देगा। इसी और आशा विश्वास के साथ हमें अपने YouTube चैनल से इजाज़त दीजिए। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।